फिरोजाबाद में रविवार सुबह से हो रही मूसलाधार बारिश ने नगर निगम की पोल खोल कर रख दी है। सुबह से ही बारिश के चलते शहर पानी हो गया है। गली मोहल्लों में लोग घरों में कैद हो गए हैं। 2 पहिया से लेकर 4 पहिया वाहन पानी में डूबते नजर आए। नगर निगम के कार्यालयों में भी पानी घुस गया है, जिसके चलते कुर्सियां भी पानी में डूब गई। डेंगू फैलने के बाद भी नहीं लिया सबक। शहर में डेंगू फैलने के बाद भी नगर निगम प्रशासन जलभराव की समस्या से निजात नहीं दिला सका। रविवार को ही मूसलाधार बारिश ने शहर की अधिकांश गलियों को पानी से लबालब कर दिया। जगह जगह जलभराव होने पर शहरवासियों को निकलने में परेशानियों का सामना करना पड़ा। यहां तक कि जल निकासी का इंतजाम करने वाली नगर निगम भी पानी हो गई। बारिश होने के बाद मौसम सुहाना हो गया है। लोक भारती डिजिटल रिपोर्ट।